राम राम सारे भाइयों ने भाई। हम अपने चल पड़े हैं अपनी बाइक की सर्विस करवाने। ठीक है भाई, आपको मिलते हैं। ये देखो भाई मेरी बाइक, इसकी सर्विस करवा के लानी है। ये चल पड़े हैं हम, यहाँ देता है टोल टैक्स को दिखाते हैं आपको। ये देख लो भाई, चल पड़े हैं हम बाइक लेके। भाई पहुँच गया एजेंसी। है देख लो जावा, बाइक की सर्विस करवाऊँगा। आप देख सकते हैं, देख लो भाई एजेंसी में बैठे हैं फिलहाल। ये देखो बढ़िया सर्विस करवाना है, गड्डी सर्विस होने लग रही है। अपना चाह का खोखा तो ज़्यादा मिलते शोरूम देखो भाई, देख लो वो अपनी मोटरसाइकिल खड़ी है। तो देख लो अपनी गाड़ी देखिए पहले पूरे ऐसी अपनी ये खोल दिया भाई ट्रैक्टर करके सब कुछ भाई ना। तो इसके टायर की टंकी पंकी वो जड़ा चमन बना दिया इसका। तो देख लो सही है भाई। देख लो भाई बाइक धोने लग गया अपनी बढ़िया भाई। हो गया अपनी गाड़ी रेडी। तो आप यहाँ पे तो भाई ना फोन ने कहा तो जाना था भाई। ले भाई अपना चल पड़े हैं घर पे। अपना क्या फिर अपने दिल्ली की तरफ अपने काम पर चलना है भाई कुमारी। देख लो भाई भाई संभाल कर पहुँच गए हैं पापा। ये देख लो ये बाइक खड़ी हुई अपना। लो भाई ये है द्वारका जाते हुए टोल। ये देख लो ये भाई यहाँ पे है बाबा जनता ना द्वारका मॉल। देख लो मौसम भी बहुत अच्छा हो रहा है भाई, एक नंबर का।